हाय एवरीवन, ये हमारे पास 22 इंचज़ का LCD LED टीवी है और आज हम बात करेंगे इसमें यूज़ की गई टेक्नोलॉजी के बारे में। ये इसकी मेन पावर कोड है जो कि इसकी मेन पावर सप्लाई से कनेक्ट होती है और ये इसमें 2 HDMI पोर्ट दिए गए हैं और साथ में ये VGA पोर्ट है जो कि लैपटॉप और कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होता है। ये टीवी ट्यूनर दिया गया है जिसे हम RF पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। ये साथ में ऑडियो आउट दिया गया है जो कि होम थिएटर या म्यूजिक सिस्टम के साथ कनेक्ट करने के लिए काम आता है। आइए अब बात करते हैं टीवी के अंदर क्या क्या टेक्नोलॉजी यूज की गई है। ये पावर सप्लाई बोर्ड है और ये दूसरा इन्वर्टर बोर्ड है। इसमें 2 बोर्ड यूज किए गए हैं जबकि किसी प्रोडक्ट में एक ही बोर्ड यूज किया जाता है। पावर सप्लाई बोर्ड मदरबोर्ड के लिए सप्लाई देता है जबकि इन्वर्टर बोर्ड डिस्प्ले के लिए पावर सप्लाई देता है। इसमें ये इन्वर्टर बोर्ड के लिए कनेक्शन दिए गए हैं जिसके थ्रू हमारी टीवी स्क्रीन पर पिक्चर आती है। इसमें ये कनेक्शन यूज किए जाते हैं और इस तरह इसमें ये ट्रांजिस्टर ICs यूज किए जाते हैं। ये रिबन केबल है जो कि पैनल के लिए काम करती है। इसमें 2 टीवी स्पीकर यूज किए जाते हैं जो कि टीवी में नीचे की साइड प्लेस्ड होते हैं। साथ ही आपको बता दें ये रिबन केबल डिस्प्ले के लिए पावर सप्लाई देता है जिससे हमारे टीवी पर पिक्चर आती है। और जो पावर सप्लाई इस मल्टीपल वायर केबल के थ्रू आती है जो कि 12 वोल्ट, 5 वोल्ट और 7 वोल्ट में होती है जो कि HDMI और USB केबल को जाती है और इसमें इंटरनल सर्किट के थ्रू पावर सप्लाई रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होती रहती है। और इसमें HDMI और AV पोर्ट से इसको सिग्नल मिलता है। बेसिकली प्राइमरी सप्लाई मदरबोर्ड को पावर सप्लाई यूनिट के थ्रू मिलती है। ये इसमें हीट सिंक का ऑप्शन दिया गया है। टीवी के अंदर जो भी हीट प्रोड्यूस होती है हीट सिंक उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और टीवी के अंदर ऑप्टिमम टेम्परेचर को बनाए रखता है। और इस पार्ट को मदरबोर्ड या मेन PCB बोर्ड के नाम से जानते हैं। और इसमें कुछ कनेक्टिविटी साइड में भी दी जाती हैं जो कि बेसिकली एडिशनल कनेक्टिविटी प्रोवाइड की हुई होती हैं। इसमें जैसे कि HDMI या USB 2.0 का ऑप्शन होता है जिसमें आप हार्ड ड्राइव या पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं। ये यहाँ पर साउंड IC प्लेस की गई है और टीवी स्पीकर के लिए पावर साउंड IC से ही दी जाती है जिसमें रेड एंड वाइट केबल लेफ्ट एंड राइट स्पीकर के लिए अलग अलग पावर सप्लाई ट्रांसफर करते हैं। ये 2 कॉइल्स दी गई हैं जो कि बेसिकली इन्वर्टर बोर्ड का ही पार्ट है। दूसरा पार्ट मेन पावर सप्लाई के नाम से जानते हैं। इसकी पावर यहाँ से मेन कॉइल्स में आती है और इसके बाद ये LED टीवी में बैकलाइट को पावर सप्लाई जाती है और LED टीवी में बैकलाइट को पावर सप्लाई जाने के बाद टीवी स्क्रीन पे पिक्चर आती है। और ये इसका ओवरव्यू कुछ इस तरह से दिखता है। ये इसमें मेन कैपेसिटर है जो कि AC करंट को DC में कन्वर्ट करता है। इसको फिल्टर के नाम से भी जानते हैं। और इसके बाद इसमें DC करंट ही आगे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इसी लीड के थ्रू करंट आता है और इसके तुरंत बाद फ्यूज प्लेस्ड होता है और फ्यूज के साथ ही VDR लगा होता है। इनकेस हाई वोल्टेज आती है तो फ्यूज और VDR उड़ जाता है जिसको बाद में रिप्लेस करना पड़ता है, लेकिन टीवी में फर्दर नुकसान नहीं होता है। बेसिकली मेन सप्लाई इस केबल से ही आती है। इसके बाद SMPS या स्विच मोड पावर सप्लाई होती है। ये मेन इनपुट के बाद अलग अलग वोल्टेज में पावर सप्लाई रिलीज करता है जैसे 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 8 वोल्ट की इस मल्टीपल वायर केबल के थ्रू मदरबोर्ड को जाती है। एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं। ये इसमें टीवी स्पीकर दिए गए हैं जो कि लेफ्ट और राइट स्पीकर है और ये डिवाइस AC को DC में कन्वर्ट करता है जिसे फिल्टर के नाम से भी जानते हैं। ये HDMI 1 और ये HDMI 2 है। और अब बात करते हैं HDMI और USB पोर्ट के डिज़ाइन के बारे में। तो HDMI का डिज़ाइन कुछ इस तरह दिखता है और USB पोर्ट का डिज़ाइन कुछ इस तरह होता है। और HDMI और USB पोर्ट का स्टैंडर्ड साइज होता है जो कि सारे प्रोडक्ट में एक जैसा ही मिलता है। That's it for today. Thank you for watching the video.